नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कौन सी जुकाम होने पे, खांसी होने पे और बुखार होने पे कौन सी दवा किस टाइम पे लेनी चाहिए। मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर किसी को बुखार हो रहा है, फीवर हो रहा है ज़्यादा, तो उसमें गोली लेनी चाहिए पैरासीटामोल 650 mg। बड़ों के लिए पैरासीटामोल 650 mg, जिसमें 50 से 45 किलो वजन हो, उसके लिए 650 mg पैरासीटामोल दिन में 3 बार दे सकते हैं। अगर इससे वजन कम है तो उसके लिए 500 mg पैरासीटामोल दिन में 3 बार ले सकते हैं। उसके साथ में अपन को एंटीबायोटिक देनी चाहिए सिप्रोडोक्सिन 200 mg। इसमें अच्छी क्वालिटी की टेबलेट है, मेरे पास में उपलब्ध है, जेडोसिप 200 के नाम से आती है। इसमें सिप्रोडोक्सिन 200 आती है और बाज़ार में अनेक प्रकार के ब्रांड अवेलेबल हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ सिप्रोडोक्सिन 200 mg जेडोसिप 200, इसको सुबह शाम लेनी चाहिए खाना खाने के बाद में। एक खाली पेट की गोली अपन को लेनी चाहिए, एक इसके लेनी चाहिए पेट में की गोली से और पेट की शरीर की जो वेस्टिंग होती है उसके लिए अपन को पेंटोसेट सुबह खाली पेट लेनी चाहिए, जिससे किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो। इसके साथ साथ अपन को खांसी के लिए मेकबेरी एक्सटी के नाम से टेबलेट आती है। इसमें बहुत ही अच्छा साल्ट आता है, टेरबुटालिन, सल्बेटामोल, एम्ब्रोक्सोल वगैरह आता है। इसमें एक दिन में 3 बार लेना चाहिए। दोस्तों, इस खांसी की सिरप को अपन अधिकतर तो लोग ऐसे ले लेते हैं, इसको इस तरह से नहीं लेना चाहिए। इसमें ओवर डोज हो जाती है, न कभी कभार तो ज़्यादा डोज चली जाती है, कभी कभार कम चली जाती है, इसलिए ढक्कन से या चम्मच से नाप के लेना चाहिए। और इसमें खांसी अगर थोड़ी बहुत जुकाम हो तो इसके लिए एलरसेट डीसी के नाम से मेरे पास टेबलेट अवेलेबल है, इसको दिन में सुबह शाम लेनी चाहिए। और थोड़ा सा अपन को भी स्वास्थ्य के लिए ध्यान रखना चाहिए, मौसम के अकॉर्डिंग थोड़ा गुनगुना पानी भी लेना चाहिए, चिकनाइट चीज़ नहीं लेनी चाहिए। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।